नमस्कार माझा महाराष्ट्र लाईव्ह मध्ये आपल्या सर्वांचं स्वागत आहे पान तंबाखू गुटखा का खाऊन रस्त्यावर तुकणाऱ्यांचे फोटो पेपरमध्ये छापा नितीन गडकरी विदेशात चॉकलेट खाल्ल्यावर वेस्टर्न खिशात ठेवतात तर भारतात रस्त्यावर फेकण्याची सवय आहे हे चित्र बदलले पाहिजेत त्यासाठी पान तंबाखू गुटखा का खाऊन रस्त्यावर तुकणाऱ्यांचे फोटो पेपरमध्ये छापावेत असे आवाहन केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी यांनी केले गांधी जयंती निमित्त आज नागपूर महापालिकेकडून आयोजित कार्यक्रमात ते बोलत होते या प्रसंगी मनपा आयुक्त डॉक्टर अभिजित चौधरी उपस्थित होते गडकरी म्हणाले की मला देखील चॉकलेट खाल्ल्यावर गाडीतून वेस्टर्न रस्त्यावर फेकण्याची सवय होते पण नंतर ही सवय प्रयत्नपूर्वक बदलली आता मी वेस्टर्न खिशात ठेवतो आणि घरी गेल्यावर डस्टबिन मध्ये टाकतो नेते जगाला मार्गदर्शन करतात पण व्यक्तिगत जीवनात अनुकरण करत नाहीत मी मात्र असे वागत नाही असे गडकरींनी सांगितले इकोलॉजी पर्यावरण चांगले असेल तर दवाखान्यात जाण्याची वेळ येत नाही जल वायु व वा ध्वनि प्रदूषण आयुष्य कमी करते हैं कचरा संपत्ति निर्माण के लिए सर्व समस्या संपेल अ गडकरी मनाले लोग भी बड़े हूशार हैं भारत में चॉकलेट खाते है तुरंत फेंक देते हैं और फॉरेन में जाते है तो जेब में रखते हैं तो वहाँ अच्छा बिहेवियर करते हैं। पर यहाँ आकर फेंकते है रास्ते में तो हम लोग अगर मैं भी आजकल चॉकलेट खाता तो अपने जेब में रखता हूँ और घर जाके फिर डस्टबिन में डालता हूँ मुझे भी एक समय आदत थी खाया कि फेंक दिया गाड़ी से पान थुकते हैं। ये तुम्हारा सा वो पान बाहर तंबाकू गुटखा खाते थुकते हैं। ये थुकने वालों को आप जरा उनके फोटो निकालिए और अखबार को भेजिए कि ये महान व्यक्ति है जो थूकने का काम कर रहे है इनका फोटो जनता के पास भेजिए करके क्योंकि हम गांधी जी के नाम से करें तो गांधीगिरी ने यही गांधी जी ने ऐसे प्रयोग किए थे और इसलिए ये जो पर्यावरण के नागपुर शहर की रक्षा करने के लिए स्वच्छता एक जीवन है इसके आधार पर आज के कार्यक्रम का आयोजन हुआ मैं बहुत ही आप सबको धन्यवाद देता हूँ और आप सब लोग व्यक्तिगत रूप से जैसे हमारे नेता लोग करते कि दुनिया को मार्गदर्शन करते और खुद वैसा व्यवहार नहीं करते ऐसा मत करो आप भी और मैं भी अपने जीवन में स्वच्छता जीवन बनाने के लिए इसका अनुकरण व्यक्तिगत जीवन में करे इसी प्रतिज्ञा आप सब लोग करे महिला बचत गट विशेष रूप से प्लास्टिक के इस कार्यक्रम में शरीक होंगे तो उनको पैसे भी मिलेंगे और महिला बचत गट इसमें आगे आए ऐसा भी उनसे अनुरोध करता हूं और फिर से एक बार आप सबको बहुत बहुत बधाई देता हूँ ताजा बतमे पढ़ने महाराष्ट्र लाइव यानल करा वीडियो आवड़ वीडियो लाइक शेयर ही करा